called body movements, eyes movement and neck movement, and also the costumes. I'm wearing today the Odissi costume because my style is Odissi. So these are all the designs are very traditional because we can't wear the modern design thing, because classical does, like you are coming to the school, you have to follow the discipline also in the school. So usi hisab se bhi hamare jo classical dance bhi hum karte hain. So we follow the certain rules and regulation. Jaise ki hum jo bhi sangeet lete hain, that has to be based on classical rag also. We can't dance with the folk music or the Bollywood music and all that things. So costume ki bare mein main aapko batati hu. This is called benga patia. These are all silver jewelry, and this is taita. This one is tahiya. Tahiya has got a beautiful symbol of Lord Jagannath of Puri, because Odissi, as you all know, Odissi is the classical dance from Odisha. And have you heard of Jagannath Temple of Puri? Theek hai. Have you been to Odisha, any one of you? Just raise your hand. Let me see how many are there. Okay, thank you. And if you have time and opportunity, you must visit Odisha. Odisha is beautiful. All cities are, temple. It is called temple city also. Bhubaneswar kahiye, Puri kahiye, Konark kahiye. You must have heard of Konark, the sun temple. And it is famous for its architectural beauty. Uske baare mein main thoda bahut bataungi aapko. To ye Puri Jagannath ji ke mandir ke andar, puja ke samay, choti choti ladkiyan aapki tarah, 10, 12 saal, 13 saal ki choti choti bachi jo hai, unhone अपने संगीत और नृत्य की जरिया से भगवान की सेवा करते हैं. इट वॉज ए पार्ट ऑफ डेली रिचुअल. जैसे हम प्रसाद चढ़ाते हैं, दिया जलाते हैं, उसके बाद भी भोग चढ़ाने के बाद फिर जो वो महारी, दे आर कॉल्ड महारी. सो महारी ये उड़ीसी संगीत गाते थे एंड नृत्य करते थे. सो दैट वॉज द ओरिजिन ऑफ उड़ीसी डांस. अपार्ट फ्रॉम महारीस, Mahari means Mahir Jagat ki Nari. They had not derived from heaven, but what they were doing, it was heavenly, it was very devotional, because they devote the whole life in the service of Lord Jagannath, Balabhadra and Subhadra. Mahari ke alawa chote chote ladke, jinko hum kehte hain goti puo. It's a Odia word. Goti means single, puo means boy. The single boy, one boy is dressed as Krishna, another boy is dressed as Radha. To wo Radha Krishna jo hai, inko hum kehte goti puo. Wo goti puo jo hai, wo Radha Krishna hokar mandir ke andar bhi nirtya karte the, then mandir ke bahar bhi wo nirtya karte the during some religious festivals. So it was never outside the temple. It was always inside the temple by Maharis and Gotipur. But dhire dhire it came out of the temple, like I am here today in your school to perform. But personally, wherever and whenever I perform on the stage, so I feel that this is my temple, and I am also a one of Mahari, or I am performing for my Lord Jagannath. This dance is very devotional. Whatever music we take, it has to be devotional music, more or less. Aajkal to matlab usko thoda bahut hum yahan wahan se music leke, but music not from the Bollywood music or something like that, but theme. जो थीम लेके कंसेप्ट लेके भी हम उड़ीसी करते हैं, बट वी ट्राई टू कीप द स्टाइल एंड द ट्रेडिशन इंटैक्ट. तो हम जब इवनिंग प्रोग्राम करते हैं, देन वी स्टार्ट फ्रॉम मंगलाचरण. दिस इज द रिपर्टुअर ऑफ उड़ीसी डांस, मंगलाचरण. देन वी डू सम अदर लाइक बट्टू पल्लवी थिंग्स लाइक दैट, सम pure dance. Then the abhinay, that is called expressional dance, and moksh. Abhinay can be different type of abhinay also. So
इस ये जो है रिपर्टेयर ऑफ ओडिसी डांस। मैं आज शुरू करूंगी मंगलाचरण से, भगवान श्री कृष्ण की स्तुति लेकर। मंगलाचरण में ऐसे करते हैं, वी ऑफर फ्लावर्स टू द ऑलमाइटी, टू द डेटी, देन वी टच द मदर अर्थ, जिसको हम कहते हैं भूमि प्रणाम। जिस धरती पर हम नृत्य करेंगे उस भूमि को हम प्रणाम करते हैं, क्योंकि भूमि को हम माता मानते हैं। देन आफ्टर द भूमि प्रणाम इट इज त्रिखंडी प्रणाम, ये गुरु जी ईश्वर को प्रणाम, ये गुरु जी को प्रणाम और ये आप सबको प्रणाम। दर्शक भी हमारे लिए पूज्य होते हैं, हम उनको भी प्रणाम करते हैं, दैट इज कॉल्ड त्रिखंडी प्रणाम। उसके बाद हम एक भगवान की स्तुति लेते हैं, भगवान जगन्नाथ हो, कृष्ण हो, सरस्वती माँ हो, गणेश जी हो, जिनके भी स्तुति लेके हम ये मंगलाचरण करते हैं। अब देखिए मंगलाचरण कृष्ण स्तुति के ऊपर है। भुजे सर्वे वेणु शिरसि सिखि पूछम कटि तटे दुकुलम, मंगलाचरण। हेलो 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 हेलो, थोड़ा सा बढ़ाइए वॉल्यूम। सकल कार्य सुमाधव
Tatum,
getting in the thai माइक दे दीजिए। अभी आपने क्या देखा? मंगलाचरण, भगवान श्री कृष्ण की स्तुति के ऊपर मैंने मंगलाचरण की। पहले पुष्पांजलि दी, उसके बाद भूमि प्रणाम, त्रिखंडी प्रणाम, ईश्वर को प्रणाम, गुरु जी को प्रणाम, और ये आप सब लोग को प्रणाम करके मैं कृष्ण जी के स्तुति के ऊपर नृत्य की, भगवान को प्रार्थना की। जैसे आप स्कूल पहले आते हो, क्या करते हो स्कूल में? क्लासेस शुरू होने से पहले प्रेयर करते हैं, उसी तरह बिगनिंग में हम मंगलाचरण जरूर करते हैं, ताकि भगवान को, जैसे कि आपको मैंने कहा, द ओरिजिन ऑफ दिस डांस फॉर्म वाज इन वेयर, कहां पर हुआ था उड़ीसी की ओरिजिन? मुझे सुनाई नहीं दे रहा, जस्ट जोर से बोलिए, जस्ट स्पीक लाउडली। I told you na, this is your show only. Don't feel shy, don't feel hesitate. भगवान श्री जगन्नाथ जी के मंदिर के अंदर इसकी ओरिजिन हुआ था, उत्पत्ति हुई थी, इसलिए भगवान के स्तुति पहले हम करते हैं। इसके बाद मैं बताऊंगी कि उड़ीसी में और क्या रिपोर्टियर है। Like उड़ीसी, like you know, उड़ीसी is one of the classical dance form of, there are 8 dance form and it is one of them. And it is derived, the origin of the classical dance form Odissi is from Odisha. तो उड़ीसी में normally हम लोग मंगलाचरण, पल्लवी, अभिनय, ये सब हम मोक्ष वगैरह करते हैं in the evening program, full evening program, 1.5 hours के। But today I will just show you a little examples of everything so that you will have the feeling and knowledge about the history also. This is more than 2000 years old dance form, and if we will follow the archaeological point of view also, this is one of the oldest dance form. And you can see, like I was telling, there are many temples in Bhubaneswar and Puri, all over Odisha. And jaise ki Bhubaneswar mein jo Konark hai, Konark mein Konark temple, Sun temple, and Bhubaneswar there are lot of temples also. All are very beautiful. Architectural beauty ke liye log desh videsh se aate hain dekhne ke liye, usko bahut darshaniya hai. Aur kya hai architectural beauty? Na, beautiful statues made of stones carving karke wo statue banate, all the dancing postures, and those dancing postures we have taken to the Odissi dance. Even the jewelry also they have carved on the stone. It is very difficult. And those days the jo karigar jo banate the, they were so talented. And usi ka aaj tak bhi hum nahi soch sakte ki in logon ne kaise banaya hai. To जो डांस पोस्टर्स है, जैसे कि वी डू आवर बट्टू या पल्लवी, दोस डांस पोस्टर्स वी हैव टेकन। देयर इज अ स्टोन स्टैचू, इट इज कॉल्ड दर्पणी।
द लेडी विथ मिरर, दिस इज पताका हस्त में हम मिरर दिखाते, लेडी विथ मिरर, उसके साथ भी हम फुटवर्क जोड़कर भी हम डांस कंपोज करते हैं. देन लेडी विथ मर्दड़ा, मर्दड़ा दिस दिस ही इज प्लेइंग, थोड़ा बजाइए, ये जो है इसको क्या कहते हैं, पखावज कहते हैं. पखावज, मर्दड़ा, मृदंगम, दे आर इन वन फैमिली ऑल्सो. थोड़ा सा बनावट अलग अलग होता है भरतनाट्यम और इसी में मणिपुरी का जो मृदंगम होता है, बट वट एवर इट इज, इसी में रिदिम होता है. रिदिम क्या है, ताल, ताल के साथ साथ हम डांस करते हैं. जैसे प्योर डांस है, हम वी टेक ये म्यूजिक दैट इज ओनली बेस्ड ऑन द क्लासिकल राग, बट there is that music doesn't carry a story, or uske jo words hai that also doesn't have any meaning. When there is no meaning of the words, when it does not carry a story, so we cannot do the abhinay, yani ki expression, facial mukhabhinay jisko kehte hain, we cannot do the abhinay. So that is, that comes under the abhinay part of it thing. Or जो प्योर डांस है, प्योर डांस में जो रिदिम होता है, ताल के साथ साथ गाना होता है, म्यूजिक इज देयर बट डजंट कैरी द स्टोरी, जैसे मैंने कहा, बट उसके साथ साथ हम डांस करते, द होल बॉडी डांसेस विद द रिदिम एंड द म्यूजिक. होल बॉडी मीन्स देयर शुड बी फुटवर्क, हाथ का भी काम है, देन आईज मूवमेंट, जहां पर हाथ जाता है वहां पर आंखें यूं आ गए, इधर आ गया. So it is like that. जैसे जैसे हम चौक में बैठे, उसी तरह हम डांस करते हैं, म्यूजिक खाली बजता है, जैसे ता छम तारी छम तारी छम तारी छम तारी छम तारी छम ताछम ताझम तारी छम. झम डजंट कैरी ए स्टोरी, इट डजंट हैव ए मीनिंग ऑल्सो, बट द इट हैज टू बी बेस्ड ऑन द क्लासिकल राग, तो उसके ऊपर हम डांस करते हैं. एंड दो चीज, दो जो पोस्चर्स है उड़ीसी में, इट इज वेरी स्पेशल पोस्चर्स इन उड़ीसी, यू विल नॉट फाइंड दिस टू पोस्चर्स स्पेशली इन एनी अदर डांस फॉर्म, दैट इज कॉल्ड चौक, दिस इज चौक. मैंने अभी थोड़ा सा चौक में भी दिखाया आपको करके, ये चौक है, दिस चौक we have brought from the sitting postures of Lord Jagannath, Balabhadra and Subhadra. If you have not visited temple, doesn't matter, you please search the internet and see the sitting postures of three god and goddesses. To isi tarah baithte hain. Chowk means, literally means square, it looks like square, isn't it? To iske liye isko chowk kehte hain. The feet should be इतना डिस्टेंस होना चाहिए, एंड द टोज टू द आउटसाइड, एंड दिस इज कॉल्ड चौक, बेंडिंग करके, हाफ बेंडिंग पोस्चर. देन द त्रिभंगी, दिस इज कॉल्ड त्रिभंगी, फीट का देखिए पोजीशन किस तरह है, एंड हाफ बेंडिंग पोजीशन, दिस शुड बी बेंडेड दिस वन एंड हियर ऑल्सो. Tribhangi means three bends of the body. One bend is here, second bend is here, third bend is here. If it is right side Tribhangi, then we tilt our head to the left and eyes to the right. Then it is like this. So this is Tribhangi and chalk. And another is Abhanga. Abhanga means thoda sa ise bend karke, thoda sa. This is called Abhanga. So it looks so graceful, it is looks so lyrical. Hum jab karte, jo body movement bhi hai, it is very lyrical. Isliye jo Parvati ji ke jo lashya hai, main
सोचती हूँ ओडीसी में सारे लक्ष्य भरा हुआ है. बॉडी मूवमेंट बहुत सॉफ्टली होता है बट फुटवर्क इज देयर एज गुड एज भरतनाट्यम कथक और एनी थिंग बिकॉज दीज आर ऑल क्लासिकल डांस फॉर्म. लेकिन जो हमारे मूवमेंट करते हैं दैट इज वेरी लिरिकल. इट इज लाइक फ्लोइंग वाटरफॉल. इट इज लाइक द वेव. तो उसी तरह हम लोग जो करते हैं जैसे भरतनाट्यम का थोड़ा अलग अलग स्टाइल सबका है. अपना बहुत सुंदर स्टाइल है उनका जो है हेड मूवमेंट इट हैज टू बी लाइक दिस. ओडिसी इट इज लाइक दिस. आईज मूवमेंट कथकली हैव यू सीन कथकली. टीवी में भी देखा होगा उनके जो अटायर है जो कस्ट्यूम है टोटली डिफरेंट फ्रॉम एनी अदर डांस फॉर्म. और मेकअप भी बड़े बड़े आंख है देन लिप इज वेरी बिग. यू नो मेकअप उनका भी एक क्या कहते हैं उसका रिचुअल है. मेकअप खुद नहीं करते हैं दूसरा करेंगे. पहले पहले पूजा करके फिर उनको सुला कर आर्टिस्ट को फिर वो मेकअप करते हैं. सो आवर क्लासिकल डांस फॉर्म्स आर सो ब्यूटिफुल. It is all over very popular, very, you know, lovely and enjoyed and appreciated by everywhere. Wherever I have performed, India mein ki to baat hi alag hai. India ke to hum karte hain because this is our dance. So we love it. But jab bhi main bahar jaati hoon, to they equally care. They are more interested in knowing the technique, knowing everything A to Z. आप ये क्यों लगाया बिंदी के चारों तरफ से ये क्यों लगाया ये क्यों है. This dahiya we have taken from the Jagannath itself, Jagannath Balbhadra Subhadra ji ki. आप रथ यात्रा देखा होगा टीवी में कभी देखा है आपने. जुलाई में रथ यात्रा होता है एंड इट इज डायरेक्टली टेलीकास्ट होता है. इनफैक्ट काफी सालों से हुआ तो In fact, I feel very proud that I am from Odisha. And incidentally, my husband was in the INB ministry, secretary rahe. So, usi samay he introduced this Rath Yatra. And then I was really very happy when he introduced the Rath Yatra. Why not? Rath Yatra is the pride of our Odisha. So, all over, everyone should see the Rath Yatra. So, वो रथ यात्रा अभी तक चल रहा है डायरेक्टली टेलीकास्ट वो देखोगे आप. ये जो है उनके भगवान श्री जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा जी का तो ये इसको कहते हैं टाहिया. ऑफकोर्स देयर टाहिया इज लिटिल बिगर दैन दिस. हम तो अपना हेड गियर जैसे बनाते हैं. तो एवरीथिंग हैज गॉट ए मीनिंग एंड देयर द foreigners they are interested and keen to know about everything about our culture about your dance about the jewelry and everything. सो इसीलिए मैं चाहती हूँ हमारे जो बच्चों हैं अपने बच्चे जो है वो क्यों नहीं सीखेंगे क्यों नहीं जानेंगे इसके बारे में. सो स्पिकमाके इज डूइंग वेरी गुड थिंग. स्पिकमाके के हमारे सुमन जी यहाँ बैठे हैं और करण जी बैठे हुए हैं. सुमन जी के लिए जरा क्लैपिंग कर दे हम लोग सभी. करण जी और सुमन जी के लिए वो स्पिकमाके के बैठे हुए और दे आर ऑल वॉलंटियर्स. कुछ उनका अपना स्वार्थ नहीं है. आई मीन सेल्फलेसली दे वर्क. हमारे जो स्पिकमा के जो हेड जो है ही इज द हेड ही इज द पिलर यू नो किरण सेठ जी. तो उनके जो प्रिंसिपल है सारे वॉलंटियर्स भी उसी प्रिंसिपल के साथ काम करते हैं. दे डू इट वॉलंटियरली दे गिव दैट टाइम एंड एनर्जी फॉर एवरीथिंग. एंड मेरी तरह जो आर्टिस्ट है हम लोग उनको सपोर्ट करते हैं बट दे आर द पिलर ऑफ आवर आर्ट एंड कल्चर स्प्रेडिंग द आर्ट एंड कल्चर अमंग्स द यूथ. तो अभी मैं थोड़ा सा एक अभिनय करके दिखाती हूँ आपको मीरा भजन के ऊपर. दैट्स अ वेरी यू नो लाइक डियर टू मी दैट थिंग. अभिनय का बारे में थोड़ा मैं बता देती हूँ. अभिनय जैसे करते मैंने कहा ना जैसे कि हमने प्योर डांस किया हमने सिर्फ फुटवर्क किया और हाथ का काम और आईज का काम बट देर इज नो मीनिंग ऑफ द वर्ड्स एंड इट डजंट कैरी ए स्टोरी ऑल्सो. लेकिन जब हम अभिनय करते हैं देर हैज टू बी वन स्टोरी. जो हम गाना लिखते हैं जो संगीत लेंगे आप देखेंगे उसी में एक स्टोरी है. स्टोरी के साथ साथ हम उस स्टोरी को हम थ्रू डांस ट्राई टू यू नो लाइक कन्वे आपको करना हम चाह रहे हैं कोशिश करते हैं. यू नो दैट
so that you can understand the meaning, the story behind it through the dance. तो उसी में क्या है ना, हस्त मुद्रा हम यूज करते हैं. हस्त मुद्राएं कई प्रकार के हैं, आपने सीखा होगा जरूर भरतनाट्यम जो सीखते हैं. एक हाथ के जो हस्त मुद्रा, इसको क्या कहते हैं? असंयुक्त, ये पताका हस्त है, बट एक हाथ के जो मुद्राएं हैं, कई प्रकार मुद्राएं हैं, उसको कहते हैं असंयुक्त हस्त मुद्रा. हम जब दोनों हाथ जोड़ के करते हैं, दिस इज कॉल्ड संयुक्त हस्त मुद्रा. तो ये है पताका, आप जानते हैं. ये क्या है? त्रिपताका. ये क्या है? अर्धचंद्र. बस बहुत अच्छा से जानते हैं. उसी में फिर हम लोग क्या करते हैं, जैसे गाने के साथ साथ जो भी वर्ड्स का जो मीनिंग होगा तो उसी हिसाब से हम करते हैं. How does it look like? Face. And this is called mascha. And this one. कैसे लग रहा है आपको? क्या लग रहा है? चिड़िया लग रहा है? चिड़िया तो नहीं है ना? मैम टॉर्टोइस. कछुआ, कछुआ. This is कच्छप मुद्रा है, कछुआ मुद्रा है. ये चिड़िया है. सो दिस इज गरुड़ मुद्रा. गरुड़ मुद्रा में हम चिड़िया की बात जब होती है, गरुड़ मुद्रा में दिखाते हैं. अलपद्म फूल दिखाते हैं. दोनों हाथ में कमल की फूल हो गया. तो ये भ्रमर, दिस इज भ्रमर मुद्रा, फूल और भौंरा है. तो उसी तरह हमने जैसे जैसे आता है उसी हिसाब से. ये क्या है कृष्ण जी? ये क्या है? शिव जी का. गणेश जी को कैसे दिखाते हैं? ये सुंड, सिंह मुख में इनका सुंड हो गया, और ये हाथी का कान. तो ये गणेश जी को, ये सरस्वती, माँ सरस्वती की बीना वादन. तो उसी तरह हमने सारा दिखाते हैं. और शब्द के पीछे, शब्द के पीछे, गाने के पीछे, स्टोरी के पीछे जो भाव होता है, वो भाव को हम मुखाभिनय के द्वारा दिखाते हैं. इसको कहते हैं फेशियल एक्सप्रेशन, यानी कि एक्सप्रेशनल डांस अभिनय. किस तरह दिखाएंगे? जैसे हम रौद्र भाव दिखाएंगे. कैसे दिखाएंगे रौद्र भाव? हंसकर दिखाएंगे? नहीं ना, ऐसे. ये कौन सा भाव हो गया? रौद्र भाव हो गया. प्यार की भाव कैसे दिखाएंगे? प्रेम की भाव. प्यार कई प्रकार की होता है. जैसे मैं अभी मीरा परफॉर्म करूंगी, मीरा के जो प्यार है कृष्ण के प्रति, वो कौन सी प्रेम है? भक्ति प्रेम है. मीरा के प्रति जो प्रेम है वो भक्ति प्रेम है. मैंने अमंगलाचरण की, वो भक्ति प्रेम. भगवान के की जो हम स्तुति करते हैं, उसी में हम खुद उसकी मीनिंग को हम समझते हैं. देन हम उसको महसूस करते हैं, उसके जो पीछे जो भाव होता है उसको महसूस करते हैं. उसके बाद हम दिखाते हैं, दिस इज सात्विक अभिनय. हम बच्चों को सिखाते हैं उसी हिसाब से हम सिखाते हैं. ये बच्चों की जो साइकोलॉजी है, उनका जो एज है, समझ है, उसमें कौन सी अभिनय हम उनको सिखाएंगे तो इट वुड बी सुटेबल फॉर देम एंड दे कैन डू इट बेटर. अदरवाइज जैसे हम करेंगे उसी हिसाब से वो कर लेते हैं, लेकिन वो जो अभिनय है ना, वो सात्विक अभिनय नहीं होता है. समटाइम्स वेन आई परफॉर्म ऑन द स्टेज आई फॉरगेट दैट आई एम गीता महालिक. जब मैं मीरा करती हूँ तो मैं मीरा सोचती हूँ, मैं मीरा हूँ. राधा करती हूँ तो मैं राधा बन जाती हूँ. तो वो चीज जो होता है, अपना जो फीलिंग है उसको फेस फेस में उभर के आता है. तो ये सारा भाव जो है, देन प्रेम के बारे में मैं बता रही थी. भक्ति प्रेम हो गया है. और माता पिता की जो संतान के प्रति जो प्रेम है, वो कौन सा प्रेम है? वात्सल्य प्रेम है, जो ममता है. जैसे जसोदा और कृष्ण की जो है, माँ जसोदा कृष्ण जी को ऐसे लाते हैं, उनको बहुत प्यार करते हैं, उनको ये मक्खन खिलाते हैं. तो वो मक्खन तो नहीं खाते हैं, लेकिन उनको बहुत प्यार से. तो इसी तरह जो हमारे जो दो आंखें हैं, उसी में हम सब कुछ बता देते हैं. कभी प्यार बता देते हैं, कभी प्रेम, भक्ति प्रेम दिखा देते, कभी रौद्र दिखा देते, कभी हास्य दिखा देते हैं. श्रृंगार प्रेम क्या होता है?
श्रृंगार प्रेम जैसे पति पत्नी के जो प्रेम है वो श्रृंगार प्रेम है। नए नवेली जो दुल्हन आती है तो ससुराल में शर्मा के जो है वो वाला। तो उसी तरह वो श्रृंगार प्रेम है। तो मीरा के बारे में मैं अभी बता रही थी, मैं मीरा अभी परफॉर्म करूंगी। मीरा के कहानी जो है आप तो सब जानते हो तो उसको दोहराना नहीं चाहती हूँ। मीरा बचपन से कृष्ण जी को बहुत भक्ति करती थी, बहुत प्यार करती थी। कहते हैं कि जब मीरा छोटी सी थी तब एक शादी में गई थी, तो जब बारात आया तो उसने पूछा कि ये दो दूल्हा आए हैं तो मेरा दूल्हा कहाँ है। तो उनकी माँ कृष्ण जी की मूर्ति जो दिखा के बोलते कि ये जो है ना कृष्ण जी तेरे दूल्हा है। तो उसी दिन से वो उनको पति मानते थे और जब उनकी शादी हुई राणा के साथ वो कृष्ण जी की मूर्ति लेके गए ससुराल और दिन रात उसी उन्हीं को पूजा करती थी, उन्हीं के सामने बात करती थी और नाचती थी गाती थी। तो वो देखे ससुराल वाले बहुत नाराज हो गए, ये राज परिवार की ये बहू है ये क्या कर रही है। तो उन्होंने उनको मारने के लिए कोशिश किए और विष का प्याला उनको भेजा, लेकिन उन्होंने जब विष पिए तो वो कृष्ण के नाम लेके पिए तो वो अमृत बन गया। कहते हैं उन्होंने फूल की टोकरी में सांप भेजा लेकिन सांप जो है फूल की माला बन गया है। उसी तरह उन्होंने भगवान के फिर बाद में वो संन्यासीन हो गए, राजमहल छोड़कर वो मंदिर में चले गई और आखिरी तक उन्हीं के पूजा में वो मग्न हो गई। और कहते हैं कि आखिरी सांस उन्होंने ऐसे लिया कि वो किशन जी के प्रतिमा में लीन हो गई, समा हो गई है। तो ये है मीरा की कहानी, मीरा की भजन के ऊपर मैं अभी आपको परफॉर्म करूंगी और आप देखिएगा उसके भाव। ये बंद है क्या? हेलो, एक्सक्यूज मी, हेलो, ये बंद है। हेलो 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 इसको चेक करिए। सर प्रिज हारमोनियम का वॉल्यूम बढ़ा दीजिए। फिर कम हो गया। चल तो रहा वॉल्यूम तो दी गई। आवाज नहीं आ रही है। ये बायां साइड है बेस। Thank you.
నూతన సుందర ప్రేమాగ్ని నిత నూతన సుందర రీతి ప్రీత చర యోగ అనంతర హృదయవాస హరిధామ బనాయి హృదయవాస హరిధామ బనాయి మహారాస నిజౌర దిఖిలా प्रेम में मेरा
सजाय लोक लाज संतन संग खोए हरियावन की रासास सजाए गिरिधर नाम न दूजा कोई श्याम प्रेम में मीरा खोई श्याम प्रेम में मीरा खोई मेरे श्याम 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 श्याम प्रेम में मीरा खोई आपको कैसे लगा मीरा भजन के ऊपर जो मैंने भक्ति प्रेम दिखाई बहुत ही अच्छा लगा और जैसे कि हम मैंने कहा था कि जो हम करते हैं उसके जो भाव को हम खुद फील करते हैं खुद महसूस करते हैं उसकी बात जो हम चेहरे पर लाते हैं वो सात्विक भाव है तो मीरा तो कृष्ण जी की प्रेम में वो खो जाती है और मैंने भी कृष्ण जी की प्रेम में खो गई थी तो अभी मैं एक और बहुत ही सुंदर सा एक अभिनय दिखाऊंगी राम कथा राम की स्तुति के ऊपर बेस्ड ऑन स्वाति तिरुनाल्स पोइट्री स्वाति तिरुनाल ही वाज ए किंग ऑफ केरला एंड ही वाज ए स्कॉलर ही हैड रिटन बुक्स ही हैड रिटन पोइट्री in many languages tamil telugu karnataka and everything like odia mein nahi likha hai lekin hindi mein likha hai sanskrit mein likha hai so I have taken this one this is on hindi bhavayami raghuram
मैंने आपको पहले समझाया था कि हम अभिनय कैसे करते हैं, हस्त मुद्रा के द्वारा और भाव के द्वारा। तो हस्त मुद्रा जब हम करते हैं, ये आपको किशन जी पता चल जाता है, या गणेश जी का हमने ऐसे दिखा दिया तो आप गणेश जी पता चलता है। वी डोंट हैव टू अटर दैट आई एम डूइंग द रोल ऑफ गणेश जी या द रोल ऑफ किशन जी। तो फ्रॉम द हस्त मुद्रा सो यू कुड मेक आउट कि हम किसके बारे में बता रहे। सो ये बताइए ये क्या है। राम जी, राम जी कैसे पता चला आपको कि राम जी है? ये धनुष हमने दिखाया, ये शिखर मुद्रा में और ये कटका मुख में हमने धनुष दिखाया। जब धनुष दिखाते तो हमें तुरंत पता चल जाता कि राम है। ये रावण, he's ten headed, so we saw रावण लाइक दिस। तो रावण ने, ये बताइए किसके बारे में बोल रहे हैं? सीता, सीता हम जे जो हम इस तरह भी दिखा सकते हैं, ये मुद्रा में भी दिखा सकते हैं, इस तरह भी हम दिखाते हैं सीता, कोई भी माँ बहन जो भी है नारी को हम इस तरह भी दिखा सकते हैं। तो ये हस्त मुद्रा के द्वारा हम दिखाते हैं, देन द चेहरा की जो भाव है। तो राम कथा जो है, राम स्तुति, मैं आपको उसकी स्टोरी सब जानते हैं, राम कथा तो जानते हैं ना आप, राम रावण के क्या कैसे युद्ध हुआ, कैसे हुआ, सीता हरण कैसे की। तो इसमें मैंने जो लिया है मैं आपको बता देती हूँ। तो इसमें भी वही दिखाया हमने, जब वनवास थे, वनवास में भगवान राम जी अहल्या के उद्धार किए थे। अहल्या एक ऋषि की पत्नी थी, लेकिन किस वजह से उनकी पति जो है उनको श्राप दे दिए थे, तो वो पत्थर हो गई थी। तब उनको ये भविष्यवाणी हुआ था कि जब भगवान विष्णु, जब राम अवतार लेके संसार में आएंगे, उनके पाद पद्म जब तुम्हारे ऊपर पड़ेगा तब तुम जीवंत हो जाओगे, तुम ये श्राप से मुक्त हो जाओगे। तो उनको कैसे मुक्ति किया था श्राप से भगवान श्री राम ने, और कैसे राक्षस के साथ उनकी लड़ाई हुई वो भी दिखाएं। उसके बाद जैसे ये वन वन में उन्होंने देखा जो भी बड़ ऋषि मुनि सब यज्ञ करते थे, उसी में राक्षस लोग आके वो यज्ञ को जो भ्रष्ट करने के लिए, विघ्न करने के लिए वो आते थे, तो उनको कैसे उनके सामना किए। और उसके बाद सीता हरण हमने दिखाएंगे, रावण आके कैसे सीता को हरण करके ले गए। तो ये सब हमने दिखाएंगे राम स्तुति के ऊपर। देखिए, भव यामी रघु राम भव्य सुगुणा राम। वितरण पर
अपंगलीला लसितं रघुरामं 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 धान धान धा धा गट गदिगन धा आनंदमीस
राम स्तुति कैसे लगा आप लोगों को? बहुत ही अच्छा एंजॉय किया? एंजॉय तो जरूर किए होंगे, लेकिन समझ में आया कि नहीं बताइए। जैसे मैंने कहा था कि जो मुखाभिनय यानी कि जो एक्सप्रेशन ऑफ द फेस और आंख में हम सब कुछ दिखाते हैं, हमको ना कुछ बोलना नहीं पड़ता है, जो भी बोलना है तो हम हस्त मुद्रा के द्वारा बोलते हैं और जो भी हमें कहना है उसकी भाव तो ये फेशियल एक्सप्रेशन यानी कि मुखाभिनय के द्वारा हम सब कह लेते हैं। वी डोंट नीड एनी लैंग्वेज, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ म्यूजिक, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ डांस, वी अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ ब्रीदिंग, उसको लेके हम नृत्य करते हैं। और ये नृत्य जो है वो भगवान राम को, भगवान श्री जगन्नाथ को समर्पित है। मैं भी समर्पित हूँ उन्हीं की चरण में। तो थोड़ा बहुत आपको समझ में जरूर आया होगा कि एक्सप्रेशन क्या है, मुद्राएं क्या है, उड़ीसी के जो शैली क्या है, आपने देखा इसकी भाव भंगिमा चौक में भी है, त्रिभंगी में है, हस्त मुद्रा भी हम सारे नाट्य शास्त्र हम फॉलो करते हैं फॉर द हस्त मुद्रा एंड अदर थिंग। लेकिन उसके अलावा भी हमारा ट्रेडिशनल हस्त मुद्रा भी है जो कि हम कहते हैं पारंपरिक हस्त मुद्रा, उड़ीसी में दूसरे फॉर्म में भी जरूर है। तो उसी को लेके हम नृत्य करते हैं। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा आज आप लोग इधर है और मैं आपके लिए कुछ परफॉर्म किया, मैंने कुछ समझाया, कोशिश की समझाने के लिए। तो किसी को कुछ प्रश्न पूछना है तो पूछ सकते हैं आप, किसी मतलब रिलेटेड टू डांस किसी को पूछना है, जैसे कस्ट्यूम की बारे में पूछना है या उड़ीसी की और क्या है कि समझ में नहीं आया होगा कोई भी बात। Good afternoon, ma'am. हाँ जी बताइए। I'm Aliza from 6B. हाँ हाँ। Thank you for your graceful performance. Yes. Ma'am, I wanted to ask a question. Yes. What inspired you to choose dance and pursue it as a professional career? Okay. Thank you so much for your question. This question every time everyone asks me, because this is a usual thing to know. Everyone is very curious also to know ki kaise hai, from where I get the inspiration and all that thing. You know, I am born and brought up in Odisha, but from my childhood, my passion was dance. Mujhe yaad nahi hai, jab hum chote the, tabhi kisi ki humne performance dekha या कुछ देखकर हम लगा कि हाँ हमें भी सीखना है। ऑफकोर्स मेरे सीनियर बहुत है, लेट संयुक्ता पानीग्राही जी है, तो सी वॉज अ लीजेंड ऑफ उड़ीसी, और इनके अलावा भी हमारे लेट गुरु मिनती दास और अभी प्रियंबदा जी है, देवर ऑल वेरी सीनियर। और उनके डांस तो मैं बचपन से मैंने नहीं देखा था, टू बी वेरी फ्रैंक, बट
I don't know where I get the inspiration, where I got the inspiration and the passion. It was the passion was inside me. And I always feel that maybe I was born to be a dancer. Maybe मैं जब मेरी माँ की पेट में थी तब से मैं डांस कर रही थी, पेट में भी मैं उछल रही थी और जब पैदा हुई तब मैं डांस करने लगी. Thank you, ma'am. Thank you. और मेरे बचपन से मेरी गुरु जो है लेट गुरु श्री देव प्रसाद दास, वो हमारे उड़ीसी में तीन जो गुरुज है अभी रह नहीं है, गुरु श्री पंकज चरण दास उनको आदि गुरु कहते हैं, देन गुरु श्री कल्लूचरण महापात्र सब पद्मश्री अवार्डी है, एंड गुरु श्री देव प्रसाद दास दे आर ऑल नाउ इन हेवन, भगवान विष्णु के चरण में वो है सब लोग. गुरु मायधर जी पद्मश्री अवार्डी दिल्ली में है और उनसे भी मैंने बाद में सीखा जब हम दिल्ली आए तो. लेकिन जो जो गुरु है तो उन्होंने काफी मेरे को, जैसे स्पेशली माय गुरु, आई हैड लर्न्ड फ्रॉम लेट गुरु श्री देव प्रसाद दास फ्रॉम माय चाइल्डहुड. ही यूज्ड टू कम टू माय होम, यू नो लाइक गुरु शिष्य परंपरा जैसे था गुरुकुल में, जैसे वो हमारे घर आते थे मैं उनके घर में जाती थी और खाते पीते बैठते उठते हम डांस की चर्चा करते थे, वो हमें दिखाते थे डांस कैसे होता है, अभिनय कैसे होता है. तो उसके बाद गुरु माधव राव जी से भी मैंने 6-7 साल सीखा. तो गुरु जो हमारे गुरुदेव सब है हमारे सब के आशीर्वाद मेरे ऊपर है. आज मैं थोड़ा बहुत जो भी कुछ मैंने इसी जर्नी में मैंने मुझे मिला है, मैंने अचीव किया है, वो हम ईश्वर की जगन्नाथ जी के आशीर्वाद और मेरे गुरु के आशीर्वाद और मेरे फैमिली के सपोर्ट बिना कुछ नहीं होता है. आपके आपके फैमिली बहुत सपोर्ट करते होंगे, सब कुछ सीखने के लिए आपको मौका देते हैं, अपॉर्चुनिटी मिलता है. ओनली थिंग यू हैव टू हैव सम पैशन इन लाइफ सो दैट यू कैन लर्न ऑल्सो एनीथिंग यू फील लाइक. क्लास 2 में पढ़ते हैं मेरे छोटे छोटे बच्चे और क्लास में नहीं आते हैं, उनके पेरेंट्स बोलते हैं नहीं मैम अभी नहीं भेजेंगे, कल उनकी एग्जाम है और बहुत पढ़ाई करनी है. मैंने कहा कि कौन सी क्लास में है, नहीं वो क्लास 2 में है, क्लास 1 में है. मैंने कहा क्लास 1 और 2 में क्या पढ़ाई है बच्चों को, तो टीवी देखते हैं टाइम मिलता है ना, हाँ जी खेलते हैं ना, हाँ जी सब कुछ करते हैं लेकिन टाइम नहीं है डांस के लिए. तो ये है ना, आई ऑलवेज रिक्वेस्ट द पेरेंट्स to push the children a little bit, because parents will know ki what the talent the child has got. Somebody has got the talent of drawing, fine arts, kisi ke paas sports ki talent hai, kisi ke paas kuch hai, to thoda sa push to karna hi chahiye so that wo aage badh sakte. Any other question? Namaskar ma'am. Namaskar. I'm Devanshi Das of class 10th, okay. English school, Shanivaspuri. ଆପଣଙ୍କ ନାଚଟା ମତେ ବହୁତ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଆଜି ଆସିକି ପରଫର୍ମ କରିବା ପାଇଁ. ମାଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଟୁ ୟୁ ଇଜ୍, ଆଇ ହାଭ୍ ଗଟ୍ ଟୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ସ ଇଫ୍ ଆଇ ୱିଥ୍ ୟୋର୍ ପରମିଶନ୍ ମେ ଆସ୍କ. ଶ୍ୟୋର୍ ଶ୍ୟୋର୍, ଏନି ନମ୍ବର୍ ଅଫ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ଆସ୍କ, ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍. ମାଇ ଫର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଟୁ ୟୁ ଇଜ୍ ଦାଟ ୟୁ ଟୋଲ୍ଡ ଆସ୍ ଅବାଉଟ୍ ଗୋଟି ପୁଅ, ମହାରି ନୃତ୍ୟ ଆଣ୍ଡ ଓଡ଼ିଶୀ. ସୋ ଦିସ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ସ ଅଫ୍ ଡାନ୍ସେସ୍ ଆର୍ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟୁ ଇଚ୍ ଅଦର୍ ବଟ୍ ଦେ ସିମ୍ ସୋ ସିମିଲର୍, ସୋ ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ୟୁନିକ୍ନେସ୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଡିଫରେନ୍ସ, ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଏସେନ୍ସିଆଲ୍ ଡିଫରେନ୍ସ ବିଟ୍ୱିନ୍ ଦମ୍? I'm happy that you are an Odia and you are here so that you can also tell other children what are the good things, what are the unique things in Odisha also. Like hamare Jagannath ji ke mandir hai, Konarak ke mandir hai, Mahari hai, Gotipu hai, Odissi hai, filigree work hai, handicrafts hai, everything. Odisha is rich in everything. Anyway, your question is Mahari and Gotipu. You know, the origin of the Odissi dance is from the temple, and the Mahari used to perform inside the temple during the daily ritual. Uske baad Gotipuo, there are different kind of Maharis. Koi, matlab, I'm not going to into detail. कोई है अंदर, जैसे जहां पर भगवान की मूर्तियां हैं उसी के अंदर वो बैठ के गाते हैं और पूजा करते हैं, और महारीज है जो कि थोड़ा सा बाहर, जो उनकी दरवाजा होता है उसी बाहर उन्हीं का पूजा वो करते हैं, अंदर नहीं जाते हैं. और गोटीपुओ तो बाहर ही करते हैं टेम्पल में, एंड आउटसाइड ऑल्सो ड्यूरिंग सम रिलीजियस फंक्शन. यू नो द डिफरेंस मैं आपको बताती हूँ.
Odissi is one. It has come from Mahari and Gotipur. Jaise ki human being, human body is, sabhi aapko jante, we have got two hands, two this thing, head, one hai. But chehre alag alag hote hain. Hum nahi kahenge ki theek hai, kiski rang hai, hamare rang aise hai, west mein unki rang gora hai, us taraf aur chale jaiye, kisi ki black hai. And chehre bhi alag alag hota hai. चेहरे से हम पहचान जाते हैं. मैं, मेरा चेहरा अलग है आपसे, आप मुझे पहचानते चेहरे से. लेकिन वी आर ऑल ह्यूमन बींग, हम इंसान हैं. उसी तरह माहारी और गोटीपुओ का जो है ओरिजिन है हमारी डांस में, देर इज ए लिटिल डिफरेंस बिटवीन माहारी एंड गोटीपुओ. गोटीपुओ का जो स्टाइल है, आपने गोटीपुओ देखा है? स्पिकमा के लाए होंगे, गोटीपुओ लाए थे इधर आप? कभी मौका मिलेगा तो गोटीपुओ लाएंगे. इधर दिल्ली में है, उड़ीसा से आना पड़ता है उनको गोटीपुओ. अभी धीरे धीरे तो वो लोप हो रहा है, लेकिन कुछ है ग्रुप जो कि गोटीपुओ करते हैं. उनके जैसे मैंने कहा कि द बॉयज आर ड्रेस्ड एज राधा एंड कृष्ण, दे यूज्ड टू डांस. तो उन्हीं का इतना जैसे कि एक पीस ऑफ लॉग में हम उसको खोद खोद के या पत्थर को खोद खोद के हम मूर्तियां बनाते हैं. फिर उस मूर्तियों को हम फिनिशिंग देते हैं और सुंदर बनाते हैं उसी को. तो उसी तरह या ड्राइंग जैसा आप बनाएंगे, पहले रफ स्केच करते हैं, फिर उसी में थोड़ा सा और रंग डालते हैं. तो उसी तरह माहारी और गोटीपुओ के डिफरेंस वही चीज है. गोटीपुओ का थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि उनका ज्यादा दे बिलीव इन द मोर ऑर लेस जिम्नास्टिक. आपने देखा होगा जिम्नास्टिक ज्यादा करते हैं. लेकिन उड़ीसी में when I was young also, many of our my contemporary, when they were small, कोई 14-15 साल की होंगे, उससे भी छोटे होंगे, उस समय भी हम we used to copy the गोटीपुओस. गुरुजी हमको भी सिखाते थे गोटीपुओ जैसे करते हैं जिम्नास्टिक, पैर ऊपर करके ऐसे करके जो है वो भी करते थे. लेकिन धीरे धीरे वो हो गया. उड़ीसी को हमने ज्यादा उसको फिनिशिंग दिया, उसका इवोल्यूशन हुआ उड़ीसी का डांस का धीरे धीरे. जो कैसे म्यूजिक पहले हम जब करते थे, हम सिर्फ 10 मिनट में मंगलाचरण का स्तुति करते थे, थोड़ा सा पल्लवी या बटू करके, फिर हम अभिनय करके उसमें मोक्ष हम कर लेते थे. एक जस्ट वन पीस, अब मे बी 7-8 मिनट्स 10 मिनट्स, उसी में हम सब कुछ हम दिखाते थे. लेकिन उसके बाद फिर एक ग्रुप ऑफ गुरु बैठे और जयंतिका नाम का एक उन्होंने संस्था किया. तो उसी में उनको रिसर्च करके सबको अलग अलग किया. मंगलाचरण अलग है, बट्टू पल्लवी दन अभिनय मोक्ष सब अलग अलग करके फिर उसी को सुंदर बनाया. तो माहारी जो है, आपने गुरु पंकज चरण दास का नाम सुना होगा, तो और गुरु के चरण महापात्र के, तो माहारी और गोटीपुओ का थोड़ा बहुत फर्क है इन द बॉडी लैंग्वेज, बॉडी मूवमेंट्स, लेकिन एक है वो उड़ीसी. थैंक यू. माय सेकंड क्वेश्चन टू यू इज, थैंक यू सो मच. माय सेकंड क्वेश्चन टू यू इज कि कहा जाता है कि द 5 ओल्डेस्ट क्लासिकल डांस फॉर्म्स ऑफ इंडिया, दे इमर्ज फ्रॉम द पंच तत्व. जैसे कि उड़ीसी वाटर, कुचिपुड़ी इज अर्थ, एयर इज मोहिनीअट्टम, एंड भरतनाट्यम इज फायर, and Kathakali is space. So do you agree with this comment and could you elaborate on the same? Kathakali is? Space. Face. Space. Space, acha. देखिए पंच तत्व जो है, जो आपका जो बताया फायर स्पेस एंड ऑल दैट थिंग्स, तो पंच तत्व तो अपने जगह पे है. लेकिन उड़ीसी का जो उन्होंने दिया है पंच तत्व, अभी इसके जो हमारे जो कंसेप्ट जो है, मैंने जैसे बताया हमने कंसेप्ट जो है वो हम चेंज कर रहे हैं. देखिए जो फायर है, फायर कौन सा स्टाइल है आपने बताया? भरतनाट्यम. बट डोंट यू सी फायर इन ओडिसी? डोंट यू सी फायर इन कथक? फायर क्या है? सचमुच का फायर नहीं होता, सचमुच का स्पेस नहीं होता है. बट द वे दे परफॉर्म, द वे द, जैसे कथक का आपका जो जो फुटवर्क है जैसे होता है, या हमारे ओडिसी का जो भी हमारे पल्लवी किया या मोक्ष किया किसी में किया, उसमें भी जो एलिमेंट है, फॉर मी
यू नो व्हाट दे हैव सेड विद्वान लोग लिखे हैं, बट आई टेक इट इन ए समथिंग डिफरेंट. आई कैन ऑल्सो यू नो लाइक एक्सप्लेन, जैसे उसी में भी हमारे उड़ीसी में भी जैसे फायर, उसी में भी फायर है, ओनली नॉट ओनली इन भद्राड़ एंड मेनी artist and many scholar also, dance scholar, music scholar, they also believe ki odissi is a very soft dance and there is not much of footwork in odissi, only bharatnatyam or kathak mein footwork aapko dekhne ke liye milta hai jyada, but it is soft dance doesn't mean it, your body movement is very soft, like I said usme lasya jata hai, hum very softly and lyrically usko hum body movements karte hain, and kathak jyada samopadam mein unka jyada tarah footwork hota hai, bharatnatyam ka bhi chok hai but that chok is different from ours, so ye sara different cheez jo hai, to ye one is different from each अदर की उसी का जो है, बट दैट पंचतत्व थिंग जो उन्होंने बोल गए हैं तो वी शुड बिलीव दैट, बट इट इज जस्ट इंडिविजुअल परसेप्शन की क्या किसी को क्या बिलीव करे, किसी को किस तरह हम लेते हैं. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. नाउ आई इनवाइट प्रिंसिपल मैम टू एड्रेस द ऑडियंस. नो अदर क्वेश्चंस? नहीं, ठीक है, कुछ और जानना चाहेंगे आप लोग? थैंक यू. गुड आफ्टरनून ऑल. आई वुड लाइक टू एक्सप्रेस माय ग्रेटिट्यूड टू पद्मश्री गीता जी एंड हर टीम फॉर मोटिवेटिंग अवर यंग जेनरेशन टू अवर रिच कल्चरल हेरिटेज. I am thankful to Speak Maker team for giving us this opportunity and the audience to make this program as a successful one. Thank you. Thank you so much. So in the end, I must thank properly to this school. It is a beautiful school, and kehte na ki morning shows the day. Moment I entered into the school to the auditorium, it was overwhelmed with the real feeling ki kitna traditional way mein aapne welcome kiye with the rose petals. That is something very unforgettable. So then the moment I enter inside the auditorium, maine pehle socha koi hai nahi, कोई शोर नहीं, कोई सब नहीं, बट यू चिल्ड्रेन आर सिटिंग सो क्वाइटली इन सच ए डिसिप्लिन्ड वे. थैंक यू सो मच, एंड इट शोज दैट यू आर डिसिप्लिन्ड, एंड द क्रेडिट गोज टू यू ऑल्सो एंड द टीचर्स एंड द प्रिंसिपल एवरीवन. आई मस्ट क्लैप फॉर यू एंड थैंक यू स्पीक माके. आपके बिना तो कुछ होता नहीं है. और प्रिंसिपल जी और सारे टीचर्स और सबको वॉलंटियर्स एंड ऑल द चिल्ड्रेन, माई हार्ट फेल्ट थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट. विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू. नमस्कार. ऑन बिहाफ ऑफ केंद्र स्कूल श्रीनिवासपुरी, वी थैंक स्पीक मके एंड आवर स्पेशल गेस्ट Vidushi Geeta Mahale for gracing the occasion and delighting the gathering with her immense talent through this lecture demonstration. The audience can now proceed to the foyer for refreshments. Thank you.